गुड मॉर्निंग एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल बालपथ। आज की वीडियो में हम बच्चों प्रीवियस वीडियो को कंटिन्यू करके साउंड ऑफ ओ लाए हैं। तो आज हम पढ़ेंगे साउंड ऑफ ओ। स्क्रीन पे दिखने वाली पिक्चर है बच्चों एनिमल डॉग की। किसकी पिक्चर है ये? डॉग। दिस इज अ डॉग। अब हमने इसको पढ़ा DOG डॉग। डॉग की स्पेलिंग क्या होती है? DOG डॉग। तो मैंने इसको कैसे पढ़ा? मैंने इसको हर लेटर की इंडिविजुअल साउंड से पढ़ा। कैसे? डी की साउंड ड, ओ जहां पर आएगा वहां बोलेंगे ओ, और जी की साउंड ग। तो हमने पढ़ा ड ओ ग डॉग। ऐसे हम हर लेटर को पढ़ सकते हैं उसके इंडिविजुअल साउंड से। तो आज हमने सीखना है साउंड ऑफ ओ। तो जहां भी ओ आएगा बच्चों वहां बोलना है ओ। नेक्स्ट देखते हैं। अब ऐसे स्क्रीन पर देखिए बच्चों, यहां लिखा है LOG लॉग। LOG लॉग। लॉग मीन्स लकड़ी का टुकड़ा। अब यहां देखो मैंने लॉग को कैसे पढ़ा। एल की साउंड ल, ओ जहां आएगा वहां ओ, और जी की ग। तो ल ओ ग लॉग। ऐसे ही नेक्स्ट वर्ड देखते हैं। सेम इस वर्ड को भी बच्चों हम प्रोनाउंस करेंगे हर एक लेटर की इंडिविजुअल साउंड से। देखो ये है बच्चों पिक्चर बॉक्स की। तो BOX बॉक्स। अब कैसे पढ़ा? बी की साउंड ब, ओ के लिए ओ, और एक्स के लिए क्स। तो क्या बन गई? बॉक्स बॉक्स। बॉक्स बॉक्स। ओ के बच्चों इनिशियल साउंड भी ओ ही होती है। जैसे ओ एज इन ऑक्टोपस, ऑरेंज, ऑक्टागन, ऑटर, ऑस्ट्रिच, ऑक्स। सबको प्रोनाउंस करते टाइम जो भी वर्ड ओ से स्टार्ट होगा, जैसे ऑस्ट्रिच, ऑक्स, तो स्टार्टिंग में हम बोलेंगे ओ। साउंड ऑफ ओ होती है। ऐसे ही स्क्रीन पर दिखने वाले हर वर्ड को हम इंडिविजुअली पढ़ेंगे। ये है बच्चों TOP टॉप। ट ओ प टॉप। ड ओ ग डॉग। ब ऑक्स बॉक्स। ऐसे ही ल ओ ग लॉग। प ओ ट पॉट। क ओ प कॉप। कॉप मतलब पुलिस। ऐसे ही कुछ आगे और वर्ड्स हैं बच्चों, जैसे यहाँ पर बच्चा जॉग कर रहा है तो ज ओ ग जॉग। ऐसे ही पोछे को बोलते हैं मॉप। MOP मॉप। म ओ प मॉप। ऐसे ही गर्म को बोला जाता है हॉट। ह ओ ट हॉट। यहां देखो बच्चों, अब लास्ट एक्सरसाइज में हम रिवाइज भी करेंगे और अट्रैक्टिव फोटो की हेल्प से हम साउंड ऑफ ओ भी सीखेंगे। तो सबसे पहले है यहाँ पर हमने पहले पढ़ ही लिया है BOX बॉक्स। बॉक्स मतलब आपका कोई बक्सा। POP पॉप। प ओ प पॉप। पॉप मतलब कोई चीज फूटना, जैसे गुब्बारे का फूटना साउंड कैसे आती है? पॉप। COT स क ओ ट कॉट। ऐसे ही आगे वर्ड्स हैं बच्चों पोछा। पोछे को बोलते हैं म ओ प मॉप। फ ऑक्स फॉक्स लोमड़ी। प ओ ट पॉट। ऐसे ही जैसे मेंढक उछलता है तो ह ओ प हॉप। ल ओ ग लॉग। ड ओ ग डॉग। तो यानी कि बच्चों ओ की साउंड पढ़ने के लिए हमें पता होना चाहिए कि जहां ओ आएगा वहां मुंह से बोलना है ओ, और बाकी सारे फोनिक साउंड को उसके अकॉर्डिंग ही प्रोनाउंस करना है। इजीली हम ओ की साउंड सीख सकते हैं। तो बच्चों आज हमने सीखा कैसे हम ओ की साउंड को प्रोनाउंस करना सीखें। कैसे सीखना है?
इंडिविजुअल एक एक लेटर की साउंड से। बी की साउंड ब, ओ की साउंड ओ, एक्स की साउंड स्क, ब ऑक्स बॉक्स। ओके बच्चों, नेक्स्ट वीडियो में हम मिलते हैं किसी नए फोनिक साउंड के साथ। थैंक यू स्टूडेंट्स। वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें और चैनल पे नए हैं तो चैनल से ज़रूर जुड़े, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।